ये कहा जाता है कि अगर आप शॉटगन की बैरल में अपनी उँगली डालें और ट्रिगर दबाएँ, तो बंदूक फट जाएगी और केले की तरह 2 हिस्सों में बँट जाएगी। कार्टून में एक किरदार बैरल में उँगली डालता है, शिकारी गोली चलाता है, किरदार का हाथ बच जाता है और अंत में गोली उलटकर शिकारी पर ही असर करती है। पहले टेस्ट में मिथबस्टर्स ने शॉटगन में बैलिस्टिक जेल से बनी उँगली का इस्तेमाल किया। जब गोली चलाई गई तो बंदूक बिल्कुल सही रही और जेल वाली उँगली नष्ट हो गई। फिर उन्होंने एक पुरानी शॉटगन का इस्तेमाल किया। उन्होंने बैलिस्टिक जेल उँगली पर एक दस्ताना लगाया ताकि वह बेहतर तरीके से सील हो जाए। गोली चलने पर बैरल का सिरा उड़ गया और जेल उँगली नष्ट हो गई। उसके बाद उन्होंने बैरल के अंदर एक स्टील की उँगली वेल्ड कर दी। जब शॉटगन चलाई गई तो बैरल का आगे का हिस्सा टूट गया।